أعوذ بالله السميع العليم العظيم الحفيظ بوجه الكريم وسلطانه القديم من الرجس الخبيث المخبث الشيطان اللئين الرجيم وقبيله ونفخه ونفسه وهمزه بسم الله الرحمن الرحيم. اور یہ کرام کی سیرت اور سٹوریز کا جو سلسلہ چل رہا ہے, آج حضرت بایزید بسطامی رحمت اللہ علیہ, ہمارا ٹائٹل ہے, ہمارا عنوان ہے. گفتگو شروع کرنے سے پہلے ہم تعلیمات اور دوسری چیزیں, اس سے پہلے نام پہ تھوڑی سی گفتگو کر لیتے ہیں. پرنانسیشن کیا ہے, نام کے میننگ کیا ہے, ذرا خوشی بھی ہوتی ہے اور آدمی کے نالج میں اضافہ ہو جاتا ہے. آپ کا اصل نام جو ہے وہ ابو یزید بسطامی نہیں ہے, آپ کا اصل نام ہے تیفور بن عیسیٰ بن آدم بن سروشان. تیفور نام ہے آپ کا, والد گرامی کا نام جو ہے وہ عیسیٰ ہے اور دادا کا نام جو ہے وہ آدم ہے. تیفور کا معنی ہوتا ہے غیظ و غضب والا, تیفور کا معنی غیظ و غضب والا. بعد میں آپ کا نام جو ہے ابو یزید یزید بسطامی مشہور ہوا. یزید بایزید بھی کہتے ہیں ابو یزید. بسطامی جو ہے اس کے پروننسیشن میں کچھ لوگ بسطامی کہتے ہیں, کچھ بسطامی کہتے ہیں, کچھ بسطامی کہتے ہیں. میں نے تینوں جو ہیں وہ پڑھے ہیں, لیکن زیادہ جو صحیح پروننسیشن ہے وہ بسطام ہے, با کے اوپر جو ہے وہ زبر ہے. ہوتا معلوم ہے کیا ہے, جب آپ لفظ کسی اور زبان سے اڈاپٹ کرتے ہیں نا, تو جو دوسری قوم میں جب وہ پہنچتا ہے تو تھوڑی سی اس میں تبدیلی آ جاتی. اس لیے میں اسے غلط جو ہے وہ نہیں کہتا, کیونکہ وہ لوگ اسی طرح سمجھ لیتے. لیکن جس زبان کا اصل وہ لفظ ہوتا ہے, وہ صحیح پروننسیشن اسی زبان میں پتا چلتا ہے. وجہ یہ ہے کہ ویسا ہی کوئی لفظ آگے آ رہا ہوتا ہے تو اس سے فرق کرنے کے لیے یہ پروننسیشن کو تھوڑا سا چینج کر دیتے ہیں, یا سپیلنگ چینج ہو جاتے ہیں. تو یہ جو بسطام ہے, اصل لفظ جو ہے یہ بسطام ہے. تو کچھ لوگوں نے بسطامی کہا, کچھ نے بسطامی کہا, اور کچھ نے شہر کی نسبت بسطامی. ویسے یہ بسطام ہی بولا جاتا ہے, با کے اوپر جو ہے وہ زبر ہے. اور آپ کی جائے پیدائش جو ہے وہ یہی بسطامی ہے. یہ صوبہ سمنان, ایران کا صوبہ سمنان, سمنان جہانگیر سمنانی, اشرف جہانگیر سمنانی رحمت اللہ علیہ, یہ جن کی نسل سے مجھے خلافت ہے, حضرت سید مدنی میاں مدہ ضلع والی, ان سے مجھے خلافت ہے. وہ اسی خاندان سے, سمنان میں ان کے آبا و اجداد جو ہے وہ حکومت کیا کرتے تھے, بادشاہ تھے. تو اس صوبے کا شہر بسطام, وہاں یہ پیدا ہوئے, تو بسطامی جو ہے یہ مشہور ہوئے. یہ شہر جو ہے ملک ایران کا, یہ جو شہر ہے یہ چھٹی صدی ہجری میں اس شہر کی بنیاد رکھی گئی, اور آج بھی یہ شہر ہے. اور 2006 کے اندر اس کی جب مردم شماری کی گئی, سینسس سے مردم شماری جب کی گئی, تو اس شہر کے لوگ جو ہیں 7382 کی پاپولیشن ہے, آبادی ہے اس کے اندر. آپ کے دادا جو ہیں آدم آتش پرست تھے, اسلام قبول کیا, اللہ تعالیٰ نے ان کو بیٹا دیا عیسیٰ. عیسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے بیٹے دیے تین, عیسیٰ رحمت اللہ علیہ نبی نہیں ہے, عیسیٰ تین بیٹے ادا کی, تیفور, آدم اور علی. تین بیٹے اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ ادا کی, انہوں نے یہی نام رکھے. اور تینوں جو ہیں وہ بزرگ ہوئے, لیکن تیفور جو ہیں یعنی ابو یزید بسطامی رحمت اللہ ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت بڑا درجہ عطا فرمایا. اب مسئلہ دوسرا یہ ہوتا ہے, ہم یہ جاننا چاہتے ہیں یہ پیدا کب ہوئے. ویسے کوئی اتنا زیادہ فرق تو نہیں پڑتا, زیادہ مقصد ہمارا تو تعلیمات ہیں, لیکن پھر بھی جاننا چاہیے کہ وہ کب پیدا ہوئے. تو اکثریت نے یہ تحریر کیا. اب معلوم میں نے کیسے ان کی جو ہے وہ برتھ ڈے کیسے ڈیٹ جو ہے وہ معلوم کی. اکثریت نے یہ لکھا ہے کہ آپ کا وصال مبارک جو ہے وہ 261 ہجری میں ہوا ہے, اور آپ نے 133 سال کی عمر پائی ہے, 133 years old when he left this world. تو 133 سال کی, تو اس حساب سے آپ کی ولادت ہوئی 128 ہجری, اور بعض نے آپ کا وصال جو ہے وہ لکھا ہے 234 ہجری. اس حساب سے آپ کی ولادت جو ہے وہ 101 ہجری جو ہے وہ بڑی. ایک اور بات عرض کرتا جاؤں حضرت ابو یزید بسطامی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں, کہ اکثر لوگوں نے جو ہے وہ اپنی کتابوں کے اندر پڑھنا تو پڑتا ہے, ظاہر ہے سٹڈی تو کرنا پڑتی ہے. انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا کہ حضرت بایزید بسطامی رحمت اللہ علیہ نے امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ سے روحانی طور پر, ویسی سلسلہ سمجھتے ہیں, ویسے انہوں نے فیض حاصل کیا ہے
बज़ाहिर सामने बैठकर उनके पास जाकर इल्म हासिल नहीं किया, क्योंकि हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह जो है रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो चले गए थे दुनिया से, ये बाद में पैदा हुए। लेकिन मैं गुजारिश करना चाहूंगा, मैंने जब सन गिने हैं, देखा कि किस सन में ये पैदा हुए और किस सन में वो, तो उस हिसाब से मेरी तहकीक ये है कि रूहानी वैसी सिलसिला नहीं है। हकीकी तौर पर, ज़ाहरी तौर पर हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ियारत की है। अब वो कैसे, क्योंकि इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का विसाल जो है वो 148 हिजरी में हुआ, ये तो कंफर्म है ना, 148 हिजरी में हुआ। और हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह की पैदाइश कब हुई है, 128 हिजरी में। तो जब इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुनिया से रुखसत हुए तो उस वक्त हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह की उम्र 20 साल थी, उस वक्त उनकी उम्र 20 साल थी। अब आप लोग पहली सदी, दूसरी सदी, तीसरी सदी, चौथी सदी, इन सदियों के जो उलामा किराम स्कॉलर हैं बड़े बड़े, उनकी जाके जिंदगी पढ़ लीजिए, उनके बारे में अक्सरियत आपको नजर आएगी कि 17 साल की उम्र में वो तमाम मुरवजा उलूम पढ़ लेते थे, 17 साल में वो इस मकाम पर पहुंच जाते थे कि फतवा दे सके, अगर उनकी फैमिलीज जो है वो नेक होती थी, खानदान जो है वो उसमें इल्म होता था, तो 17-20 साल में वो बच्चा जो है वो तमाम इल्म पढ़कर फारिग हो चुका। तो अगर बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह जो है 20 साल इनकी उम्र है, तो ये कभी भी नहीं हो सकता कि आपने हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़ियारत ना की हो। तो इसलिए मेरी दलील जो है वो ये, और मैंने साबित किया है आपको कि 20 साल के थे जब हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुनिया से रुखसत हुए। तो इसलिए आपकी मुलाकात है हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह से हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने जाकर पढ़ा है, लेकिन अदब का अदब की इंतहा यह थी कि हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह जितना अरसा रहे हैं इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में, कभी भी आपने नजर उठाकर उनके चेहरा अनवर को नहीं देखा। क्या मतलब, यानी आपने हमेशा अपने सर को झुकाए रखा उनके सामने, और एक मरतबा बड़ा अरसा जब गुजर गया तो आपने फरमाया कि फला ताक से कोई चीज लेकर आओ, तो कहने लगे हुजूर ताक कहां है, कहा तुम्हें इतना अरसा हो गया मेरे पास रहते हुए, क्या मालूम नहीं है कि हमारे कमरे में ताक कहां है। क्या अर्ज की हुजूर, मैंने तो आज तक आपके कदमों से नजर उठा के ऊपर तक नहीं देखा। उस वक्त फिर आपने ये कहा था, जाओ बयजीद चले जाओ, तुम्हारी तकमील हो गई, अब तुम वापस चले जाओ। तो जिन किताबों ने यह लिखा है कि आपकी मुलाकात नहीं है, उनका सोर्स होगा कोई ना कोई, लेकिन मैंने आपको बता दिया कि सिन के हवाले से 20 साल की उम्र थी जब हजरत इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दुनिया से रुखसत हुए। अब एक और मसला, हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह के नाम में ये लफ्ज़ यजीद है, ये यजीद नाम रखना जो है वो कैसा है, एक मसला भी नाम पे जरा गुफ्तगू कर ले फिर आगे बढ़ जाते हैं कि ये जो अबू यजीद नाम है यजीद, ये यजीद नाम रखना जो है वो कैसे है। पहली बात तो यह कि मैं आपको यह बता दूं कि यजीद के माना अच्छे हैं, यजीद के माना अच्छे हैं। कुछ नाम ऐसे मिलेंगे कि माना बुरे हैं लेकिन वो नाम अच्छों के थे, कुछ लोग नाम अच्छे हैं माना अच्छे हैं लेकिन कुछ लोग बीच में अजीब से आ गए। यजीद का माना होता है ही विल इंक्रीज, वो बढ़ाएगा, ठीक है, तो माना इसका जो है वो बड़ा अच्छा है। यजीद का माना जो है ग्रो, ये भी इनका माना होता है, इसका माना जो है इंक्रीजिंग, एवर इंक्रीजिंग, माना तो जो है वो अच्छा है। लेकिन क्या ये नाम रखना कैसा है, तो इसके बारे में काफी स्कॉलर्स जो हैं वो दुनिया के उन्होंने डिस्कस की है कि यजीद नाम रखना कैसा है। जैसे इनमें से एक इब्ने कसीर है, इब्ने कसीर ने भी इसके ऊपर जो है वो डिस्कस की है, और उन्होंने तो सैकड़ों की तादाद में ताबईन, सहाबा कराम, बहुत से स्कॉलर ऐसे साबित किए हैं कि जिनके नाम जो है वो यजीद थे। अब कुछ लोगों ने कहा कि यजीद नाम रखना बुरा है, मैं इस गुफ्तगू में नहीं पढ़ता कि अच्छा है या बुरा है, मैं आपको सिर्फ रिसर्च बता रहा हूं। तो कहने लगे कि यजीद नाम रखना जो है वो बुरा क्यों है, तो जो बुरा समझते थे उन्होंने कहा कि इसलिए कि यजीद जो है उसने कत्ल किया हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, कत्ल करवाया, खुद तो नहीं किया, कत्ल करवाया, शरीक था उनके साथ, इसलिए यजीद नाम रखना जो है वो बुरा है। तो कहने लगे फिर तो अब्दुलरहमान भी नाम नहीं रखना चाहिए, क्योंकि अब्दुलरहमान जो है उसने कत्ल किया, शहीद किया हजरत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, तो हजरत मौला अली बड़े हैं कि इमाम हुसैन, और यजीद तो पीछे था, सिर्फ कातिलों के कातिलों की पुष्पनाही कर रहा था। तो
जो अब्दुलरहमान है उसने तो डायरेक्टली हजरत अली पर हमला किया है, तो अब क्या अब्दुलरहमान नाम रखना छोड़ दिया जाए या नहीं? तो असल में बात क्या है, मैं आपको बताता हूं, यजीद बड़े बड़े अच्छे लोगों के नाम रहे हैं, लेकिन जब से मीडिया उभरा, अखबार, रेडियो, टीवी, लोग जो हैं इनका ताल्लुक इलम के साथ ज्यादा हुआ, तो अहले तशय्यो की वजह से, और वो वाकया जब मशहूर हुआ तो यजीद की नफरत, वो नाम जो था वो ज्यादा मशहूर हो गया, और जो नाम जो है वो ज्यादा अच्छे लोगों के थे वो नाम जो है वो दब गए, सिर्फ लोग यजीद जानते हैं। तो हम भी काफी अरसा तक सिर्फ एक ही यजीद जानते थे, अरे वो यजीद जो इमाम हुसैन के मुकाबले में, बाकी सैकड़ों लोगों के नाम यजीद हैं कि जो अच्छे गुजरे, हमें उनके बारे में कुछ पता नहीं था। तो इसलिए बाकी खैर, अब यह है कि मैं ये अर्ज करना चाहूंगा कि क्या कोई और नाम दुनिया में खत्म हो गए हैं कि हमने यजीद नाम ही रखना है? छोड़ दीजिए, और बड़े बड़े अच्छे नाम हैं, आप उन अच्छे नामों को जो है वो रखिए। असल चीज की तरफ, गुफ्तगू की तरफ आ जाइए। पहला टर्निंग पॉइंट, हम जब कभी सीरत बयान करता हूं, मैं जो बयान करता हूं, तो मैं उसमें पहला पॉइंट ये लेता हूं कि ये तसव्वुफ की जानिब किस तरह आए। ये बड़ा अहम पॉइंट होता है कि तसव्वुफ की जानिब जो है वो किस तरह आए। तो हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, अक्सर जो इनके मानने वाले हैं, जो इनके सिलसिले वाले हैं, उन्होंने तो ये कहा है कि ये मादरजात वली है। ठीक है, लेकिन लोगों को भी समझाना है, मादरजात वली है आपकी मां, नेक वालिद ग्रामी, और जो आदमी मुसलमान होता है, कन्वर्टेड है, जो वापिस आता है इस्लाम की तरफ, वो उस मुसलमान से ज्यादा अमल करता है अच्छा कि जो खानदानी मुसलमान चला रहा है। तो नेक लोग हैं ये, लेकिन फिर भी एक रीजन बनी। वो रीजन क्या बनी? और ये चीजें बच्चों के जहन में तब पैदा होती हैं जब मां बाप नहीं होते। वो रीजन क्या बनी कि मां ने बच्चे को दाखिल करा दिया, तैफूर को, अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह को दाखिल करा दिया मकतब में। तब बच्चों को मकतब में दाखिल करवाया जाता था। अब हम सोचते हैं कि इंग्लिश स्कूल कौन सा है। तो गुफ्तगू जो है वो चल पड़ी, तो उस्ताद मोहतरम ये कहने लगे कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, अनिश्कुरली वले वालिदैका, मेरा शुक्र अदा करो और अपने मां बाप का शुक्र अदा करो। आपने छुट्टी से पहले ही बस्ता रखा और घर वापस आ गए। मां जी ने देखा कि तैफूर बड़ी जल्दी आ गया है, कहा बेटे खैरियत है, तुम बहुत जल्दी आ गए हो, क्या खैर तो है, छुट्टी हो गई? कहा नहीं मां, बात पूछने आया हुए, आज उस्तादों ने यह पढ़ाया है, अनिश्कुरली वाले वालिदैका का, मेरा शुक्र अदा करो, रब कहता है या मां बाप का, तो मां मैं दो घरों का ख्याल नहीं रख सकता। बच्चा है, सोच देखिए कि मां मैं दो घरों का ख्याल नहीं रख सकता, तो या तो तू अपने लिए मुझे रख रहे कि मैं टोटली तेरे लिए काम करता रहूं, तो या मां मुझे छोड़ दे कि मैं रब के लिए मुझे वक्फ कर दे तू। वो मां भी वलिया कामिला थी। मां अब इस जुमलों से पता चलता है कि वो आदमी किस मकाम पर है। मां कह सकती थी बेटे मैं अकेली हूं, तुम यहां रह जाओ, मेरी खिदमत करो। नहीं, कहा ठीक है बेटे जाओ, मैंने अपने तमाम हकूक तुम्हें बख्श दिए, जो मेरे हक थे ना तुम पर, तो मैंने बख्श, मेरे जो हक है ना वो मैंने बख्श दिए, जाओ तुम अल्लाह के लिए, तुम्हें वक्फ किया। तो फरमाते हैं कि मैं फिर वहां से निकला। यहां से हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह का सफर शुरू हो गया तसव्वुफ। 30 साल तक सीरिया, शाम जिसे कहते हैं, सीरिया के सहराओं में, बियाबानों में फिरते रहे, और आपने वहां इलम भी हासिल किया। इलम के बगैर कोई वली नहीं बन सकता। हाँ, ये जाहिल और चस पीने वाले ये वली नहीं होते, ये बात याद रखिए। जब अल्लाह ताला किसी को वली बनाता है तो आरिफ बनाता है। अब इलम हासिल कर रहे हैं, तो 113 असातिज़ा से आपने इलम हासिल किया, 130, और मैं आपको बता चुका हूं ये इतनी तादाद कैसे बनती है। और उनमें सबसे अहम हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह, ये हैं इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह, ये हैं सबसे बड़े। आपके बहुत सारे असातिज़ा हैं, एक उस्ताद आपके कुर्दी भी हैं, कुर्द इराक के अंदर ये शहर, और ये कहते हैं कि ये जितने कुर्द हैं, ये सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह शहीद, जानते हैं आप, फातह बैतुल मक़द्दस, इनकी नस्ल में से है कुर्द, इसलिए इनको जीने नहीं दिया जाता। आए दिन कोई ना कोई इनके ऊपर हमला होता रहता है। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की जो नस्ल है वो कुर्द कहलाती है, एक तहकीक के मुताबिक। तो हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के एक उस्ताद जो है वो कुर्दी है, कुर्द के रहने वाले। मैंने एक जगह पढ़ा है कि आपने वसीयत की थी कि जब तुम मुझे दफनाओ तो मेरे उस्ताद की कब्र के पास दफनाना, लेकिन एक बात याद रखना कि मेरी कब्र जो है वो मेरे उस्ताद की कब्र से बुलंद नहीं होनी चाहिए। और आपके असातिज़ा में से एक अबू अली भी है। आप कहते हैं कि अबू अली, हमने उनसे यह सीखा, फना फित तौहीद, यानी तसव्वुफ के असबाब जो हैं वो हमने उनसे सीखे हैं। ये भी एक उस्ताद हैं। और आपके असातिज़ा में से एक ख्वाजा शकीक बल्खी रहमतुल्लाह भी, ये भी बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं। अब उस्ताद
इतना है मोह और बेटा तो शगिर्द भी, तो इल्म की कमी नहीं रहती। ये ख्वाजा बल्खी रहमतुल्लाह अलैह जो है इतने बड़े बुजुर्ग और तसव्वुफ अल्लाह अकबर और फनाफी तौहीद के जिहाद कर रहे हैं, एन जंग के अंदर बीच दोनों ग्रुप गए, लेट गए और सो गए और ऊपर ढाल रख ली, तो हजरत हातिम असम फरमाते हैं, कहते हैं कि मैंने खुद उनके खराटों की हवा सुनी। तो ये भी इनके साथ अबू जकरिया यहिया मुआज राजी ये भी आपके असातजा में है। अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह के विसाल से 3 साल कबल अबू जकरिया यहिया मुआज राजी ने जो है वो विसाल किया है। अब अहमद बल्खी भी जो है वो इनके असातजा में से। अब ये इल्म जो है आपने हासिल किया तो आदमी इल्म हासिल करना तसव्वुफ में आना ये इब्तदाई चीजें हैं। असल शय होती है कि वली ने कमाल कब हासिल किया है, यह भी एक अहम टर्निंग पॉइंट होता है कि जिस चीज में वली कामिल लगा था वो तसव्वुफ की जिसमें आगाज किया था उसके कमाल में पहुंचा कब, तो उन्हीं की जुबानें सुन लीजिए। फरमाते हैं कि मां को छोड़कर गया था कि अल्लाह का कुर्ब मिल जाएगा, अल्लाह का कुर्ब मिल जाएगा। 30 साल तक सहराओं में बियाबानों में फिरता रहा, 30 साल के बाद वापिस आया, अब तो मेरी मां भी जईफ हो चुकी, नजर उनकी कमजोर हो गई, दिखता कम था, कमर जो है वो झुक गई। मैं घर वापिस आया तो मेरी मां वजू कर रही थी, और जानते हो कि वजू करते हुए क्या कह रही थी, मैं दरवाजे के पास खड़ा हो गया तो मेरी मां वजू करते हुए कह रही थी अल्लाह से दुआ कर तो या अल्लाह मेरे मुसाफिर को आराम से रखना, अपना बेटा घर से चले गए ना, मेरे मुसाफिर को आराम से रखना। और ये दूसरा जुमला सुनने वाला है, शायद ही किसी ने इस तरह दुआ की हो अपने बच्चे के लिए कि ऐ अल्लाह मेरे मुसाफिर को आराम से रखना और बुजुर्गों को उससे खुश रखना। ये दुआ का दूसरा जुमला बड़ा गजब का है, मैंने पहली बार दुआ सुना कि मां ये कह रही है कि बुजुर्गों को उससे खुश रखना। आप भी कभी सोचिएगा, बैठकर सिर्फ सुनना लिया करें, उस पर तहकीक किया करें कि बुजुर्गों को उससे खुश रखना क्या मतलब, मेरा बेटा बाअदब रहे, क्योंकि जब बुजुर्ग खुश नहीं रहते तो फिर रहमत नाजिल नहीं होती, तो बुजुर्गों को मेरे बेटे से खुश रखना। अल्लाह ये नेक लोग ही ऐसी जुमले और ऐसी दुआएं बोल सकते हैं। तो कहते हैं कि अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मैं रोने लग गया अपनी मां की बात, ये जुमला सुन के रोने लग, मेरा रोना मेरी मां ने सुना तो खड़ी, कौन है, कहा मां तेरा मुसाफिर। मां खड़ी हो गई, सीने से लगाए, बेटे तू आ गया, अल्लाह अकबर, चला, कहा मां मैं वापिस आ गया, अब मैं तेरी खिदमत करूंगा। अब मां की सेवा करना शुरू हो गए, मां की सेवा करना शुरू हुए। एक दिन गर्मियों का मौसम है, मां ने कहा बेटे जाओ जाके दरवाजा बंद कर। तो आपने देखे गांव के दरवाजे, उनके 2 ताक होते हैं, ये 2 ताक ऐसे बंद होता है। तो मां कहने लगी बेटे जरा दरवाजा खोल दो कि हवा आए, मुझे गर्मी लग रही। तो आप दरवाजा बंद करने के लिए गए तो गांव के जो दरवाजे हैं वो जरा दूर होते, ये मकान तो छोटे हैं, कमरे छोटे होते, जरा दरवाजा बंद करने के लिए गए, वहां पे ख्याल है मां ने कौन सा ताक बोला है, कौन सी साइड खोली, कहा दरवाजे की खोलने को, वापस पूछने आए तो मां सो चुकी थी। आपको पता बूढ़ा आदमी जो होता है ना वो बैठे बैठे में जो एकदम से नींद भी आ जाती, सो गए। वापस दरवाजे के पास आए, तो अब क्या करें, कभी दायां खोल दें इसको बंद कर दें, कभी इसको बंद कर दें इसको खोल दें, सारी रात इसी तरह कभी एक साइड खोलें दूसरी साइड बंद करें, कभी इस साइड को खोलें इस साइड को बंद कर दें, कि पता नहीं मां जी ने कौन सी साइड कहा था, भेद भी ना हो जाए, सारी रात इसी तरह गुजार। सर्दियों का मौसम आ गया, मां जी बैठे हुए हैं रात के वक्त, मां ने कहा बेटे जा, सोचने के बाद उठी है मां के पास ही रहते हैं उधर, मां ने कहा जाओ बेटे मेरे लिए पानी लेकर आओ, मुझे प्यास लग गई है। अल्लाह अकबर, उठे जाके मटके को देखा, मटके पे जब नजर पड़ी तो मटका खाली था, एकदम से मटका उठाया, सर्दियों का मौसम है, दौड़े हुए गए कुएं पे जाके पानी लेने का। आपको याद है कि गांव के लोग जो होते हैं वो कुएं से पानी लाते, कुएं से पानी लाए सर्दी के अंदर, शदीद सर्दी में पानी लेकर वापिस आए, प्याले में वो मट्टी के प्याले में पानी डाला, डालकर मां के पास आए तो मां सो चुकी थी, टाइम तो लगता है ना, मां सो चुकी थी। तो यूं ही पानी का प्याला सर्दियों में लेके मां के सराहने खड़े थे, तहज्जुद के वक्त मां उठी, कहा मां पानी हाजिर। मां ने कहा बेटे इतनी देर तक तू मेरे पास खड़ा रहा, कहा मां अगर तू बीच में किसी वक्त उठ जाती पानी मांगती, पानी ना होता या मैं ना होता तो मां तुझे तकलीफ होती ना, तो मैं तेरे खड़े रहा। बस ये लम्हा था, बस इस पॉइंट पे हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने भी ये जुमला कहा कि मेरी मां ने हाथ बुलंद किए और उसने मेरे लिए दुआ मांगी, 30 साल जो मैं बियाबानों में फिर कर सहराओं में कुछ जो हासिल नहीं कर पाया था, मां की तहज्जुद के वक्त दुआ के सदके से अल्लाह ताला ने मुझे अता कर दिया और मेरे मनासिल जो है वो सब के सब तय हो गए। ये था आपका टर्निंग पॉइंट, जब अल्लाह ताला ने आपको अपनी बारगाह में कबूल कर ली।
जितने लोग सुन रहे हो, क्या हम ऐसा करते हैं? क्या हमारी माँ या हमारा बाप जब हमें काम कहते हैं तो क्या हम इस तरह करते हैं? यह सुनाने का मकसद सिर्फ यह है। यकीन जानिए, मैंने जब पढ़ा, मैंने और अपनी मां की इज्जत जो है वो करना शुरू कर दी। इसलिए सुनाए जाते हैं वलियों के किस्से कि उनको अल्लाह ताला ने इतना दर्जा दिया तो आदमी के अंदर शौक जो है, जोख पैदा हो जाता है। अल्लाह ताला ने कितना मर्तबा दिया हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह को, आप इससे अंदाजा कर लीजिए। सैयद उताइफ हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने एक जुमला कहा है बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के लिए, कहते हैं कि औलिया में वो यूं हैं जैसे मलाइका में हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम है। बहुत बड़ा जुमला है कि जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह कह रहे हैं कि यूं अबू यजीद बस्तामी वलियों में यूं है जैसे फरिश्तों के अंदर, मलाइका के अंदर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम है। अब इस जुमले की मुशाबहत जो है वो किस तरह रिजेंबलेंस है वो आप लोग खुद भी सोच के पैदा कर सकते हैं। मेरे जहन में एक बात आई है कि जब मैंने इनकी जिंदगी पढ़ी तो इन्होंने तौहीद के मारिफ फर्स्ट टाइम, पहली टाइम जो है वो लोगों के अंदर ओपन कर दिए। तौहीद के मारिफ जो है, खासतौर पर फनाफिल तौहीद, इसके मारिफ खुली तौर पर लोगों के अंदर जो है वो बयान किए हैं। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम जो है वो अक्सरियत नबियों के पास पहले वही लेकर आते थे। तो अल्लाह ताला का पैगाम जिस तरह नबियों के पास वो लेकर आते, ऐसे ही औलिया के पास जो है ये हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के जरिए से फनाफी तौहीद के मारिफ और ये असरार जो है वो पहुंचे। दूसरी बात, जिब्रील अलैहिस्सलाम की परवाज जो है सिदरतुल मुंतहा से नीचे जितने फरिश्ते हैं सबकी परवाज से ज्यादा इनकी परवाज है। इसी तरह हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की परवाज तमाम औलिया में सबसे ज्यादा। आप इनका मिराज जो है, जो इनकी रूह की परवाज है, उसे डिटेल के साथ पढ़ लीजिएगा। सबसे ज्यादा औलिया में परवाज जो है वो इनकी। एक बात याद रखिएगा कि अल्लाह ताला जिसको भी देता है उसकी अपनी अता है। इसीलिए हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, सालिकीन राह खुदा के मकामात की जो इंतहा है वो अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह की इब्तदा। बस ये इससे अंदाजा आपको हो जाएगा जो मैंने अभी जुमला कहा है, इस जुमले से कि जैसे सिद्दतुल मुंतहा से आगे हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम की बहुत परवाह है। लेकिन ये याद रखिएगा, मैं कह रहा हूं कि जो सिद्दतुल मुंतहा से नीचे नीचे फरिश्ते हैं, इससे ऊपर भी फरिश्ते रहते हैं। हाँ, तो सालिकीन राह खुदा के मकामात की जो इंतहा है अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह की, वहां से इब्तदा होती। लेकिन एक बात याद रखिएगा, सूफी जो भी बनता है, वली जो भी बनता है, वो अदब के बगैर नहीं बनता। हाँ, अगर आप किसी को बदतमीज देखते हो कि वो बेअदब है तो समझ लो वो अभी वली नहीं बना, शोबदाबाजी है। हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह में अदब मुलाजा कीजिए। आप तसव्वुफ होता ही सारा अदब है, यह बात याद। किसी एक ने तसव्वुफ की तारीफ यह की है, अदब। और आपका अदब क्या है? मस्जिद में जब दाखिल होने लगते, हम भी लोग भी मस्जिद में जाते हैं, हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह जब दरवाजे पर खड़े होते तो रोना शुरू कर देते। रोते, लोगों ने कहा हुजूर मस्जिद के दरवाजे अंदर जाने के लिए आए हो ना, तो अंदर दाखिल हो, जो खड़े हो गए रो क्यों रहे हो? कहने लगे। अब जो जुमले उन्होंने बोले हैं, हम जरा थोड़े से जुमले हो, क्योंकि गुलाम अपने आका से जो चाहे बोल सकता है। तो कहते कि जब दरवाजे पे खड़ा होता हूं तो ख्याल आ जाता है कि एक माए महीन और ये मालिक अर्दो समा का घर, मैं कैसे दाखिल हो सकता? वो कायनात के मालिक का घर है और मैं एक गुनाहगार, मैं उसके घर में कैसे दाखिल हो सकता? रोते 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 फिर दाखिल होते, क्योंकि उसका ऑर्डर है कि मेरे घर की तरफ आओ। आप मस्जिद का इतना अदब करते कि हम लोग तो स्लीपिंग ड्रेस में मस्जिद में आ जाते हैं ना। तो अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद के लिए एक अलहदा ड्रेस था और बाहर के लिए अलहदा ड्रेस था। जब आपने बाहर फिरना होता था तो और ड्रेस पहनते थे, और जब अल्लाह के घर में आते थे तो फिर एक स्पेशल ड्रेस रखा था खूबसूरत सा कि मैं अपने एक मालिक के घर में जा रहा हूं, तो फिर वो पहन कर जाते थे। ये अदब है, अल्लाह का अदब। हम लोग मजाक उड़ाते हैं वलियों का, हम लोग तो उनकी एक आदत भी पूरी नहीं कर पा रहे उन जैसी। तो दोनों अड्रेस, जो ये लिबास है मस्जिद का बिल्कुल जुदा, और सबसे बड़ी मस्जिदों की सरदार खाना काबा है, और खाना काबा की तरफ जब चले हज करने के लिए तो अदब देख लीजिए। 12 साल में पहुंचे, हम लोग कितने अरसे में पहुंचते हैं, जहाज में बैठे वो पहुंच गए। अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह जब खाना काबा बड़ी मस्जिद की तरफ बढ़े तो 12 साल में वहां पहुंचे। बस्ताम कहां? ईरान में।
तो ईरान से चलते हुए क्या 12 साल लगते हैं? नहीं, कितना भी आस्था चलोगे तो अंदाजा कर लीजिए ईरान से वहां तक कितना अर्सा लगेगा। 12 साल क्यों लगे? इसलिए कि हर कदम के ऊपर 2-2 रकत नमाज नाफिल अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह पढ़ते जा रहे हैं। किसी ने पूछा, हुजूर इतना कष्ट काहे को, इतनी मुश्किल क्यों उठा रहे हो? कहने लगे, बहुत बड़ा घर है, मैं अपने रब के घर की पास जा रहा हूं, बड़े घर की तरफ क्या यकदम चला जाऊं? बेअदबी है। आहिस्ता आहिस्ता उसके बारगाह में सर को झुकाते हुए 2-2 रकात नफिल पढ़ते हुए हर कदम के ऊपर 12 साल में खाना काबा पहुंचे। अल्लाह अकबर जल्ला शानो, अल्लाह अकबर जल्ला शानो, ये अदब है। तो जब इंसान के अंदर अदब आ जाता है फिर अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल करता और इबादत में फिर मजा आता और इबादत रब ताला की करते हैं तो क्या वली कामिल बगैर इबादत के वली बनता है? हर किस नहीं। आजकल के पीर तो नमाज छोड़ देते होंगे, लेकिन वो जिनके हम मानने वाले हैं वो नमाज किस तरह पढ़ते थे? रात के वक्त उठकर नमाज पढ़ रहे हैं और दिल जम नहीं रहा, दिल जम ही नहीं। खादिम को बुला के कहा, यार इबादत में दिल जम ही पैदा नहीं हो रही, वो खुशू खुशू नहीं आ रहा, घर में क्या कोई चीज है? बोले हाँ, अंगूरों का एक खोशा नजर आया। कहने लगे, जाए यार ये दे आ जाके, ये कोई बनिए की दुकान नहीं है, अल्लाह की इबादत करनी है। जब वो खोशा देकर आए, अंगूर जो है वो सारे दे दिए, उसके बाद जब नमाज पढ़ने लगे तो बढ़ के फाद फरमाते हैं कि अब अनवार और तजल्लियात की बारिश जो है वो बरसने लगी। मैं ज्यादा गुफ्तगू नहीं कर रहा लेकिन चंद बातें अर्ज करता जा रहा हूं। एक एतराज हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह पे ये होता है कि आपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तोहीन की है, अदब नहीं किया। ये एक एतराज होता है कि बहुत सी जगहों के ऊपर देखिए औलिया कराम के जो बोले हुए जुमले हैं, हम चूंकि उस मकाम पर नहीं है इसलिए हमें उन जुमलों पर डिस्कस करना ही नहीं है। लेकिन मैं ये बता दूं कि हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतहाई अदब करने वाले, जो मस्जिद का अदब इतना करता है कि जिसकी निस्बत अल्लाह की तरफ है, क्या वो नबी का अदब नहीं करते होंगे? क्या अपने आप को नबी से बुलंद जाहिर करते होंगे? हर गिर ऐसा नहीं है। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं और गौर से समाप्त कीजिएगा। सूफी जो होता है और वली जो होता है, नबी का गुस्ताख कभी वली नहीं बन सकता। हाँ, ये याद रखना, जिसने जरा बराबर नबी की गुस्ताखी की हो वो कभी विलायत के मकाम पे फायज नहीं हो सकता। हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ने खुद ना कभी नबी की ना मकाम नबूवत की, कभी तो ही नहीं की, और ना खुद को कभी नबी से ना मकाम नबूवत से खुद अपने मकाम को अफजल समझा। मैं बिना गुफ्तगु आए शेख फरीदुद्दीन अत्ता रहमतुल्लाह अलैह जो लिखते हैं, कहते हैं कि हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मैं 30 साल वहदानियत, 30 साल तौहीद अलूहियत और 30 साल यकताइयत की फिजा में प्रवास करता रहा। फिर सुन लीजिए, 30 साल वहदानियत, 30 साल अलूहियत और 30 साल यकताइयत की फिजा में प्रवास करता रहा, यानी 90 साल तक आप तौहीद के अंदर गर्क रहे। वलियों से बढ़कर तौहीद किसी को नहीं आती, यह बात याद रखिएगा। और यह आज सिर्फ दूसरों को बदनाम करने के लिए तौहीद का सहारा लिया जाता, असल तौहीद इन लोगों के पास थी। 90 साल फनाफिल तौहीद रहने के बाद फरमाते हैं कि 4000 मरातिब तय करने के बाद मैं कमाल तक पहुंच गया। जब मैं कमाल तक पहुंचा तो ख्याल आया कि मुझसे तो कोई बुलंद नहीं होगा, क्योंकि मैं 90 साल फनाफिल तौहीद रहा हूं। अब जिस मकाम पे मैं पहुंचा, 4000 मनाजिल तय करके जिस जगह पहुंचा, मुझसे तो कोई बुलंद नहीं होगा। तो फरमाते हैं कि मैंने जब सर उठाया, अब जुमले सुन लीजिएगा, मैंने जब सर उठाया तो मैंने अपना सर एक नबी के कदमों में पाया। हुजूर की बात कभी नहीं हो रही, एक नबी के कदमों में पाया। क्या आप कह रहे हैं कि मैं 90 साल तौहीद के समंदर में गर्क रहने के बाद 4000 मरातिब तय करके जब कमाल तक पहुंचा हूं तो मेरा सर एक नबी के कदमों में था, यानी मतलब है कि मैं एक नबी से नहीं बढ़ सका। तो हुजूर का दर्जा तो बड़ा है। तो फरमाते हैं, विलायत की इंतहा नबुवत की इब्तदा हुआ करती है। ऐसे वली के बारे में कहेंगे, असल में क्या होता है कि फ्रेंकली स्पीकिंग, बाद में आने वाले लोग कुछ ऐसे पैदा हो जाते हैं कि जो अपनी पसंद की तशरी को आगे मशहूर कर देते हैं। ऐसी हस्ती के बारे में यह कहना कि इन्होंने खुद को हुजूर से अफसर कहा, हरगिज़ ऐसा नहीं। सुन लीजिए, विलायत की इंतहा नबुवत की इब्तदा हुआ करती है लेकिन नबुवत की कोई इंतहा नहीं। ये मखलूक में गुफ्तगू हो रही कि नबूवत की कोई इंतहा नहीं लेकिन विलायत की इंतहा है। तो जो मकाम नबूवत की इब्तदा के आगे अपनी इंतहा को तस्लीम कर रहे हैं तो वह नबी से कैसे खुद को अफजल करार दे लेंगे?
آپ فرماتے ہیں میری روح جب جنت دوزخ اور ملائکہ کا مشاہدے کے لیے روانہ ہوئی تو میں ہر نبی سے میری ملاقات ہوئی, تو ہر نبی کو میں نے جھک کر سلام کیا, ہر نبی کو میں نے جھک کر سلام کیا. وہ یزید وسلامی فرماتے ہیں میں نے جھک کر سلام کیا, پھر میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جب پہنچا, آپ بہت دور ہیں مجھ سے, پہلے نبیوں کے قریب گئے ہیں, حضور بہت دور ہیں, مجھ میں ہمت نہیں ہوئی, میں نے ہمت نہیں ہوئی جب میں نے سرکار کو دیکھا, میں حیبت کی وجہ سے غش کا کے گر گیا, بے ہوش ہو گیا میں. اور جب میں اٹھا مجھے ہوش آیا تو فرماتے ہیں کہ میں نے جھک کر حضور کو سلام کیا. اب بتائیے ان کے بارے میں کہیں گے, فرماتے ہیں میں نے جھک کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا, اور کہتے ہیں مجھے قرب خداوندی تو ہوا, کیونکہ آدمی اپنی طاقت کے مطابق مشاہدہ کر لیتا ہے, کیونکہ وہ نور ہے مجسم تو نہیں, مگر اس کے محبوب کی زیارت کے لیے بہت طاقت کا ہونا ضروری ہے. جس ہستی کے بارے میں نبی کی زیارت کرنا اتنا بڑا بلند مرتبہ ہے, کیا وہ اپنی ذات کو ان سے بلند کہیں گے؟ ابو یزید بسطامی فرماتے ہیں کہ اللہ کا قرب اس وقت تک نہیں ملتا جب تک انسان خود کو خودی کو ختم نہ کر دے, اور خودی تب ختم ہوتی ہے جب تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو گے. یہ جملے سن لیجیے, اب آپ مت کہیے گا میری تقریر سننے کے بعد کہ ابو یزید بسطامی رحمۃ اللہ نے چھوڑی ہے ان جملوں کو, ہمیں اتنی بڑی لائنیں اور اتنے واقعے جو ہیں اس کے برابر میں ایک جملہ لے آ رہا. وہ خود کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا بڑا سمجھنا ہے. ہر کیوں اولیاء کی باتیں حدیث مصطفیٰ اور آیت اللہ کی طرح محفوظ نہیں ہیں, کچھ لوگوں نے عمل دخل بیچ میں کیا. اب آپ جانیے کہ جو بھی ولی کامل ہوتا ہے وہ حسن خلق اور خدمت خلق دونوں سے آراستہ ہوتا ہے. اگر اس میں عاجزی نہیں ہے ولی کاہے کا ہے, اور اگر وہ لوگوں کی خدمت نہیں کر رہا تو وہ ولی کس طرح. جو جتنا اللہ کے قریب ہوتا ہے وہ اتنا بندوں کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے. سب سے زیادہ قریب اللہ تعالیٰ کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اس لیے رحمت للعالمین ہے وہ, اور اللہ کے قریب ہیں تو رحمت للعالمین. وہ بندوں کے لیے اتنی ہی آسانی پیدا کرے گا اور رحیم ہوگا ان کے لیے. آپ اتنا خیال رکھتے تھے بندوں کا حضرت وہ یزید بسطامی رحمۃ اللہ, یہ چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ بندہ ولی کامل ہے تو یہ چیزیں اس کے اندر دیکھو. وہ لوگ دھوکے باز آج کل پیدا ہو چکے, یہ بات یاد رکھیے. تو اس لیے یہ چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ یہ ہیں اولیاء کرام کی صفات, یہ ہیں صوفیاء کرام, یہ ہیں پیر. آپ جب نماز پڑھنے لگتے عبادت کرنے لگتے تو سوراخ بھی بند کر دیتے. سنو یہ لوگ تو لوگوں کے سامنے جا کر دکھا کے اپنی کرامتی اور اپنی خوابیں بتاتے, میں نے یہ کیا میں نے یہ کیا, سوراخ تک بند کر دیتے, سوراخ بند کر دیتے. خادم نے پوچھا حضور دروازے اور باریوں کی تو سمجھ آتی ہے, سوراخ کیوں بند کرتے ہو؟ کہنے لگے جب میں ذکر کرنے لگوں اور ذکر میں جب وجد آئے میں رونے لگوں تو میری آواز جو ہے وہ ہمسایوں تک نہ جائے, میری آواز باہر نہ جائے تاکہ سویا ہوا پریشان نہ ہو جائے. تو کیا ہم اولیاء کرام کی سیرت پر عمل کر رہے ہیں؟ ہم تو اپنے سپیکر کھول دیتے ہیں رات کے 12 بجے 1 بجے کھول دیتے ہیں سپیکر, اور وہ بیچارہ جس نے صبح امتحان دینا ہے یا وہ جس کے گھر میں ریس کوئی بیمار پڑا ہوا ہے اس کو بھی ہم جگاتے ہیں, اسے بھی تنگ کرتے ہیں. اور یہ بایزید بسطامی ہے کہ اپنی عبادت کے لیے سوراخ تک بند کر رہے. دوسروں کا جب خیال رکھا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کرم فرماتا ہے اور اسے بھی ہدایت آتی ہے. نرمی جو ہے بڑی اچھی چیز ہوتی ہے. ایک مرتبہ قبرستان کے قریب سے حضرت ابو یزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ گزر رہے ہیں, تھوڑا سا آگے ہوئے تو دیکھا کہ ایک لڑکا اور ایک اس کا ساتھی مل کر ساز بجا رہے ہیں. وہ جو آپ نے اسے دیکھ کر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, اس لڑکے کو غصہ آیا, اس نے وہ پکڑ کر حضرت ابو یزید بسطامی رحمۃ اللہ کے سر پہ دے مارا, سانس ٹوٹ گیا, آپ کا سر پھوٹ گیا, آپ خاموشی سے گھر چلے گئے. صبح کے وقت اس لڑکے کے گھر میں پیسے بھجوائے جتنے کا سانس تھا اور حلوہ بھجوایا, اور خادم سے کہا کہ اسے کہنا کہ ان پیسوں کے تم جا کر اپنا ساز نیا لے لو, اور یہ حلوہ اس لیے بھیجا تھا کہ تیرا غم دور ہو جائے. اللہ اکبر. وہ لڑکا بھی اور اس کا ساتھی بھی دونوں نے آ کے توبہ کی. یہ طریقہ ہے تعلیم کا, یہ طریقہ ہے. حالانکہ جس کے نزدیک ساز برا ہے وہ ساز کے پیسے کیوں دے گا؟ یہ نقطہ ذہن میں ہے نا کہ ساز جب بجانا برا ہے تو ابو یزید بسطامی اب ساز لینے کے لیے پیسے کیوں دے رہے؟ نہیں, یہی تو بات ہے. انہیں معلوم تھا کہ اب یہ پیسے جائیں گے تو اب ساز نہیں آئے گا, وہ لڑکا خود آئے گا, اب اس کے اندر ایمان آئے گا, اس کے اندر تصوف آئے گا, ساز نہیں آئے گا. ہمسایوں کا خیال, ہم تو خیر اپنی فیملی کا نہیں رکھتے. اولیاء کرام کے اندر یہ خدمت خلق بہت ضروری ہوتی ہے.
आपका जो पड़ोसी था वो यहूदी था, एक जगह मजूसी भी लिखा है, गॉड नोज बेटर, लेकिन नॉन मुस्लिम था, मुसलमान नहीं, वो कहीं बाहर चला गया बिजनेस के सिलसिले में। आप इबादत कर रहे थे कि आपने रात को बच्चे के रोने की आवाज सुनी, उठे, दरवाजा खटखटाया, पूछा क्या मसाला क्या है, आपका बच्चा कुछ ज्यादा रो रहा है। वो कहने लगी कि असल में आज ऑयल नहीं है दिए में डालने के लिए, तो बच्चा अंधेरे की वजह से रो रहा है, आपने अपना दिया दे दिया। रोजाना जब तक यहूदी नहीं आया, आप रोजाना दिया रोशन करके उसके घर में दे आते कि बच्चा बेचारा रात को अंधेरे में रोए ना। यहूदी जब वापिस आया, बीवी ने सारा किस्सा सुनाया कि यह हमारा मसाया रोज रात को दिया में ऑयल डालकर रोशन करके दे जाता था, सारी रात इसी की रोशनी हमारे घर में जलती रहती थी। यहूदी ने सामान छोड़ा, उसी वक्त पलट के अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के घर में आया, रस की हुजूर जब आपकी रोशनी हमारे घर में आ ही गई तो अंधेरा क्यों रहे, कलिमा पढ़ाइए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल, क्या बात है यार। यानी उसका भी जुमला सुनो कि जब आपकी रोशनी हमारे घर में आ ही गई तो अंधेरा क्यों रहे, कलिमा पढ़ाइए, दिल भी मुनव्वर हो जाए। तो याद रखिए तौहीद जो होती है ये औलिया कराम में लाजमी होती है, ये मुशरिक नहीं होता, और इस उनसर को उनके अंदर हमने तलाश करना है। सिर्फ हमारी तौहीद क्या होती है, हम सिर्फ ये मुंह से बोलते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, इतना बोलते हैं, लेकिन ये लोग ये कलिमा पढ़ने के बाद फिर उसके अंदर फना हो जाते, फिर तौहीद के अंदर गुम हो जाते, फिर उसके अलावा ना दौलत ना शोहरत ना किसी और चीज की तरफ फिरते ही नहीं है। हम हर बुरा काम करेंगे और फिर भी हम कहेंगे कि हम तौहीद, अब तौहीद इनसे सीखिए, इनसे सीखिए, मुल्ला से तौहीद मत सीखिए, तौहीद इनसे सीखिए। अब तौहीद है क्या, एक इमाम के पीछे हज़रत अबू यज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह ने नमाज पढ़ी, इमाम ने सलाम फेरने के बाद मोहल्ले में आदमी जानता तो है ही ना, कहने लगा नमाज के बाद पूछता है अबू यज़ीद से, पूछता है कहते हैं आप कारोबार तो करते हैं नहीं, तो खर्चा कहां से चलता है आपका। फरमाने लगा ठहर, मैं जरा नमाज जो तेरे पीछे पड़ी है मैं वो दोहरा लूं, तुम्हारे पीछे पड़ी हुई नमाज को मैं दोहरा लूं। मैं कहा हुजूर क्यों, कहने लगे ऐसे ईमान के पीछे नमाज होती ही नहीं कि जिसको यही नहीं पता कि रिस्क आता कहां से है और रिस्क किसके जिम्मे है, जिसको अपने राजी का नहीं पता उसके पीछे नमाज नहीं होती। ये है असल तौहीद। एक बंदा 30 साल तक आपकी खिदमत में रहा, देखो घर के मुलाजमों के नाम तो याद हो जाते हैं, चले एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, एक माह, 30 साल तक वो मुलाजिम आपके पास रहा, और जब भी कभी आपको काम पड़ता पूछते तेरा नाम क्या है, एक दिन वो कहने लगा हुजूर इतना अरसा हो गया मुझे आपके पास रहते हुए, आप मजाक करते हैं क्या, आपको मेरा नाम याद नहीं होता। हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, कहने लगे यार मजाक नहीं करता मैं तुमसे, मजाक क्यों करूंगा मैं तुमसे, मजाक क्यों करूंगा, जब से अल्लाह को दिल में बसाया है कुछ और याद ही नहीं रहता, जब से अल्लाह को दिल में बसाया है कोई और याद ही नहीं रहता। ये है तौहीद। हमने तौहीद मालूम है किसे समझा हुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तोते की तरह पढ़ते रहो पढ़ते, नहीं नहीं नहीं, कि जब से अल्लाह को दिल में बसाया है किसी और का नाम याद ही नहीं रहता। एक बहुत बड़ा उंसर होता है वलियों की जिंदगी में जो हम तलाश करते हैं सबके साथ, वो करामत। हम लोग जितने हैं फटाफट देखेंगे करामतें कितनी है, और जितनी करामतें मशहूर होगी हम उतने उसके पैरोकार और उसको बड़ा मानते हैं। लेकिन एक बात आपको बता दूं कि सच्चे औलिया जो हैं वो करामत को भी हिजाब मानते हैं, इसलिए वो करामत से बड़ा बचते हैं। जितना वली बढ़ता जाएगा वो करामत कम ही दिखाएगा, वैसे ही उसके अमल से सादिर होती रहती है तो अलग बात है, लेकिन इरादतन वो करामत नहीं दिखाएगा, वो इनसे दूर भागते हैं, कहते हैं कि ये करामत हिजाब होती है। एक रोज आप लोगों से कह रहे थे पानी पर आदमी का चलना कोई बड़ी बात नहीं है, छोटी सी लकड़ी का टुकड़ा भी पानी पे चल रहा होता है, और हवा में उड़ना कोई बड़ी बात नहीं है, एक छोटा सा हकीम सा मच्छर भी हवा में उड़ता है। तो किसी ने पूछा फिर बड़ी बात क्या है, कहने लगे करामत यह है कि अल्लाह के अलावा दिल किसी और शय की मोहब्बत में गिरफ्तार ना हो, यह है करामत। तो अब अगर आप लोगों ने कभी किसी में करामत देखनी हो तो यह शोभदाबाजी मत देखना हिंदुओं और सिखों वाली, उसमें देखना है तो यह जुमला देखना, क्या फरमाया अबू यज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह ने, करामत यह है कि अल्लाह के अलावा दिल किसी और शय की मोहब्बत में गिरफ्तार ना हो। तो जो चंदा इकट्ठा कर रहा हो, पैसे मांग रहा हो, नहीं, वो शोभदाबाजी होती है, हवा में उड़ना, पानी पे चलना, ये चीजें ही है, ये बचते हैं इस। जितना कोई ज्यादा मशहूर वली होगा
मुरीदीन करामात उनके लिए बयान करते रहे। बाज बात तो ऐसा होता है कि किसी वली की करामत पकड़कर उस वली के अंदर डाल दें। इब्तदा में सादर होती है करामतें इनसे, इब्तदाई मनाज़िर, तो जो भी वो इस्तकामत की तरफ बढ़ते हैं तो फिर करामात सादर होना कम हो जाती। एक दफा हजरत अबू यज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह यूं बैठे हुए हैं, तो जब आदमी बूढ़ा हो जाता है तो टांगे जरा थक जाती, आपने टांगे पिसार ली, पिसार ली जब टांगे, आगे मुरीद बैठा हुआ था, अब उसकी समझ में पता नहीं क्या आया, उसने भी टांगे पीर की तरफ कर दी, हजरत अबू यज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह की तरफ कर दी, तो आपने तो कुछ देर के बाद अपने टांगे जो है वो समेट ली, पीछे कर ली, लेकिन जब उसने टांगे पीछे करना चाहिए तो वो नहीं कर पाया, सारी जिंदगी भी टांगे उसकी सीधी। और शुरू के वाकयात में से आप जंगल से जा रहे हैं, एक बुढ़िया को जंगल में से गुजरते हुए देखा और बुढ़िया ने सर के ऊपर जो है वो आटा उठाया हुआ है, तो आपसे आके कहती है इधर आओ ये मेरा आटा जो है मेरे घर तक पहुंचाओ। आप करीब गए, आटा पकड़ा, दूर से शेर पर नजर पड़ी, जंगल से गुजर रहे थे, शेर को बुलाया इधर आओ, शेर के ऊपर आटा रख दिया, तो बीबी से कहने लगे ये शेर तुम्हारे घर तक आटा छोड़ आएगा। औरत कहने लगी क्या बात है उस बुढ़िया की, तो फरमाते हैं कि अगर किसी ने पूछा कि ये शेर तेरा आटा कैसे ला रहा है तो क्या बोलोगी तुम? लोग पूछेंगे तो सही ना, क्या लगी? हाँ बोलूंगी कि एक खुद नुमा जालिम से मेरी मुलाकात हुई, ये उसने भेजा, जुमला सुन लीजिए, खुद नुमा जालिम से मुलाकात हुई और उसने ये जो है आटा जो है वो रखा। आप फरमाने लगे मुझे जालिम तूने क्यों कहा, मैंने तो कोई जुलम नहीं किया। तो कहने लगी ये जुलम ही तो है कि अल्लाह ताला ने खिदमत करने का मुकल्लफ किसको बनाया तुम्हें, ये तकलीफ अल्लाह ताला ने तुम्हें दी है कि तू बोझ उठाए दूसरों का, तो तूने अपना बोझ जानवर पे लाद दिया कि जिसको अल्लाह ताला ने फर्ज किया ही नहीं खिदमत खलक के लिए, तूने उसके ऊपर लाद दिया, तो जुलम तो हो गया। और खुद नुमा इसलिए तुम्हें मैंने कहा कि तू मुझसे पूछ रहा है कि तू जाकर क्या बताएगी। फरमाने लगे उसके बाद फिर करामत दिखानी छोड़। एक मरतबा आप हजरत अबू यज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह दरिया दजला के किनारे पे पहुंचे, दरिया दजला का पानी इस्तकबाल के लिए उठा, दरिया में मोजे कम उठती हैं, याद रखिएगा मोजे समुद्र में उठती हैं, पानी यूं उछल उछल के बाहर आए। फरमाने लगे रुक, तेरे इस्तकबाल का जरा बराबर भी गुरूर नहीं है मुझे, और मैं अपनी 30 साल रियासत को तकब्बुर करके हरगिज़ जाया नहीं कर सकता। हाँ ये तुझे उछल उछल रहा है ना, मैं ध्यान नहीं दे रहा इसकी तरफ, क्यों? कि इन चीजों से आदमी के अंदर तकब्बुर पैदा होता है और मैं अपनी इबादत जाया नहीं करना चाहता, क्यों? कि मैं करीम का तालिब हूं, करामत का नहीं। अल्लाह हू अकबर जल्ला शान। ये आजकल के जितने सूफिया हैं ये उनके लिए सबक है, क्या? मैं करीम का तालिब हूं, मैं करामत का तालिब नहीं। इसलिए प्लीज ये झूठी ख्वाबें और शोबदाबाजियां ये चीजें मत दिखाओ, इसकी वजह से हमारा मसला कहा अहले सुन्नत व जमात बदनाम हो गया, ये झूठे लोगों की वजह से। मैं करीम का तालिब हूं ना कि करामत का। एक गुफ्तगू जरा थोड़ी सीलमी हो जाए, उसके बाद गुफ्तगू को मुकम्मल करते हैं। आप कुछ इस्लाहात भी जरा होती रहे, जब आप तसव्वुर में आए तो आपको इनके बारे में कुछ मालूम हो। दो लफ्ज हैं सहव और शुक्र। सहव और शुक्र जो है हजरत अबू यज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह शुक्र को तरजीह देते थे सहव पर। अब यह है क्या, कुछ समझ में आएगी तो माना समझ में आता होगा तो पता चलेगा ना कि किसको किस पर तरजीह क्यों देते थे। तो सुन लीजिए, शुक्र कहते हैं नशे को। वो कुरान मजीद की याद याद आई आपको, ला तकरबु सलाता वान तुम सुकारा, तो शुक्र कहते हैं नशे को। लेकिन आप इसका मतलब ये नहीं है कि तसव्वुफ में नशा भी होता है। अब सहव और शुक्र है क्या? सहव का आसान मतलब मैं कर दू तो होश, और शुक्र का मतलब आसान कर दू तो मदहोशी। मैं एक शेर पढ़ता हूं, इज़ा तला सबाह नज़्म राहिन तुसावी फीहि सुकरान वसाहिन, जब शराब के सितारे की वजह से सुबह हो तो इसमें मस्त और होश दोनों बराबर है। अब आ जाइए कि सहव और शुक्र टर्मिनोलॉजी इस्तलाहात का मीनिंग विलायत के अंदर तसव्वुफ के अंदर क्या है, ये अगर आप तसव्वुफ सीखते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता मैं भी इसको भी शामिल कर रहा हूं इनके अंदर। जब वली कामिल गैबत से गयूबत से गायब होना समझ लो, दुनिया और माफिया और बाजुकात खुद से भी गायब हो जाता है, तो ऐसा उससे गैबत से जब वो एहसास की तरफ आता है तो उसे सहव कहते हैं। अब गैबत है क्या, मैं आसान करता हूं, आदमी बैठा हुआ है आंखें खुली हुई हैं, चीजें फिर भी नहीं दिख रही, ये है शुक्र। ये नहीं है उसने कोई नशा किया है, ये सारी चीजें पड़ी होंगी उसे नजर कुछ नहीं आएगा,
क्यों? इसलिए कि वो देख रहा है पर देख नहीं रहा, वो अल्लाह ताला की तौहीद के समंदर में गर्क है। उसकी मिसाल देता हूं मैं, हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ फरमाया, तब बुढ़ापा तारी हो चुका, बहुत उम्र हो चुकी, और आपकी सोचा मोहतरमा भी बहुत बूढ़ी, वो उस वक्त सर के ऊपर दुपट्टा नहीं था तो कंगी फरमा रही थी। हजरत शिबली रहमतुल्लाह अलैह, अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह, सीधे अंदर दाखिल आए बगैर इजाजत के अंदर आ गए, तो वो फौरन से चादर लेने लगी, तो आपने फरमा रुक जाओ रुक जाओ, ये यहां है ही नहीं, कोई जरूरत नहीं, ये यहां है ही नहीं। हजरत शिबली रहमतुल्लाह अलैह बगदादी की बारगाह में बैठे रहे बैठे रहे बैठे रहे बैठे रहे, बातें सुनते रहे, एकदम रोने लगे। आपने मुड़के फरमाया अब ले लो, अब दुपट्टा ले लो, ये वापस पलट आया है। तो ये है, वो पहले शुक्र में थे अब सहम में आ गए। अब समझिए, ये आसान सी मिसाल। तो शुक्र, आपने ये कहा कि शुक्र जो है यानी दुनिया की तरफ तवज्जो ना देना, खुदा की सोच में गर्क रहना, वो कहते हैं ये शुक्र जो है ये अफजल है। तो दलील देते हैं कि दाऊद अलैहिस्सलाम जो है वो हालत सहम में थे, तो कातला दाऊद जालूत, इसलिए अल्लाह ताला ने कहा कि दाऊद ने जालूत को कतल किया, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत शुक्र में थे। दाऊद हालत सहम में थे, हुजूर हालत शुक्र में थे, यानी रब की मोहब्बत में गुम थे। तो उन्होंने जो कंकरियां फेंकी तो रब ने कहा मा रमैता इज़ रमैता वलाकिन अल्लाह रमा, लेकिन हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि सहम जो होता है वो अफजल होता है शुक्र से। खैर, ये तो बड़ी हस्ती है, मैं इन पर गुफ्तगू क्या करूं, आप इतना सुन लीजिए, जिसको जिस मकाम पर जो मिला उसको वही ठहरा, तो उसके लिए वही बुलंद ठहरा। विसाल सही कॉल जो है वो आपका ये है, 15 शबान बरोज जुमा 261 हिजरी में विसाल आपका हुआ। आप हर वक्त अल्लाह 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 करते रहते थे, आलम नजा में भी आपकी जुबान पे अल्लाह अल्लाह ही था, और आखिरी जुमला हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमतुल्लाह की जुबान से ये निकला, ऐ मेरे अल्लाह इबादत की मैंने मगर गफलत के साथ, और तेरी अताअत की मगर कसूर के साथ, तू मुझे मुआफ कर दे, बस जान जो है वो आपने खैरात कर दी। तो आपका टाइटल जुमला जो है, जो मैं जुमला एक निकालता हूं, टाइटल जुमला जो है वो कही है कि करामत ये है कि अल्लाह के अलावा दिल किसी और शय की मोहब्बत में गिरफ्तार ना हो। बस करामत की आज से तारीफ याद कर लीजिए, समझे, ये कोई ऊपर उड़ रहा है, कोई तुम्हारी बातें बता रहा है या कुछ कर रहा है, छोड़ दीजिए। करामत क्या है कि अल्लाह के अलावा दिल किसी और शय की मोहब्बत में गिरफ्तार ना हो। आपका मजार शरीफ कहां है, इसके बारे में दो जो है वो रिपोर्टें हैं। एक ये है कि आपका मजार शरीफ जो है ये बड़ी हैरान कुन चीज है, मजार शरीफ आपका जो है, मैं दोनों आपको दिखाऊंगा, बल्कि दिखाता हूं मैं आपको। एक ये है कि आपका मजार शरीफ जो है वो बांग्लादेश के अंदर है, चिट्टागांव में बांग्लादेश में है, ये आप देख लीजिए, जरा देखिए इसको डिटेल के साथ देखिए। आपकी कब्र मुबारक के बारे में ये बात बड़ी हैरान कुन है कि आपका एक मजार शरीफ जो है वो चिट्टागांव बांग्लादेश के अंदर है और एक मजार शरीफ जो है वो आपका ईरान में। ये चिट्टागांव के अंदर जो मजार है ये उसकी एंट्रेंस है, ये देखिए, ये यहाँ से सीढ़ियाँ चढ़ के जो है वो आपके मजार की तरफ जो है वो जाते हैं। ये मजार जो है वो बहुत ही मशहूर है, ये देखिए, ये एक पूरी बिल्डिंग है कि जिसके बारे में 1831 के अंदर इजहार किया गया। ये आपका गुंबद है, इसी इमारत, पूरी इमारत के अंदर ये मजार शरीफ है, ये गुंबद उसका, ये इमारत, इमारत के अंदर एक मस्जिद, और उसके सामने खास तौर पर ये तालाब है। ये मजार शरीफ आपको नजर आ रहा, ये गुंबद, ये नई बिल्डिंग का नक्शा जो है वो दिया गया है, दरगाह शरीफ जामा मस्जिद बायजीद बस्तामी आप देख रहे हैं रहमतुल्लाह ताला। ये बड़ी जो है वो एंट्रेंस है चिट्टागांव के अंदर, ये देखिए, ये जो खास चीज जो अभी आप देख रहे हैं, ये कछुए आपको नजर आ रहे हैं, ये बिल्कुल बायजीद बस्तामी जो बांग्लादेश के अंदर जो मजार है उसके बिल्कुल मजार के सामने। अब ये मजार जो है वो यहां कैसे बन गया और ये इनकी हिस्ट्री जो है वो क्या, बड़ी तेजी के साथ समाप्त कर लीजिए। 1831 के अंदर ये दरियाफ्त हुई है, तारीखी तौर पर तो कोई सबूत नहीं है कि बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो बांग्लादेश के अंदर आए हों, सिर्फ सदरी रवायात हैं कि आपने यहां आकर चिल्ला काटा। जब आप वापस जाने लगे तो लोग जो है वो आपके फैन दीवाने जो थे, हजूर मत जाइए, बड़ी मेहनत समाजत उन्होंने की, तो आखिरकार उन्होंने क्या किया कि अपनी चिंगलिया लिटिल फिंगर जो है उसको काट के खून के चंद कतरे जो है वो गिराए। जिस जगह वो गिरे तो आपने फरमाया कि यहां तुम मेरे नाम का मजार बना दो, ये एक रिवायत है। अब उसके सामने जो तालाब है, ये तालाब में जो टर्टल आप देख रहे हैं, ये जो कछुए हैं, कहते हैं कि जो बंद रूहें यहां थी जब आप चिल्ला काटने आए थे, तो ये जो बद रूहें थी उन बद रूहों को पकड़ के आपने कछुआ बना दिया। इन कछुओं के अंदर खासियत देखिए कि ये है कि इनकी जो ऊपर आप कवर देख रहे हैं ये बहुत सॉफ्ट है, ये कवर वैसे तो ये बड़ा हार्ड होता है ना, ऊपर से जो मर्जी गुजार दो, लेकिन ये बहुत सॉफ्ट है ये, तो कहते हैं ये बदरू है। अब ये लोग जो हैं, ये देखिए बाहर से ये खास तौर पर गजा मिलती है स्पेशल सी, तो ये कछुए जो हैं वो खाते हैं, ये आकर उनको डालते हैं,
और कछुओं को भी मालूम हो चुका है। लगता है कि यह अरसा दराज से यही तरीका कार है कि जानवर जो है वो आदी हो चुके हैं, डर जायरीन से डरते नहीं हैं। जो जब वो आते हैं विजिटर जो हैं, तो वो समझ जाते हैं कि हमें कुछ डालेंगे। ये देखिए वो आगे बढ़कर जो है वो बड़े शौक से खा रहा है। वो पल्ली तरफ भी एक आदमी जो है वो इनको डाल रहा है, दोनों देख रहे हैं आप। और कछुए जो हैं ये देखिए, ये बिल्कुल करीब से देखिए। तो ये जो है बदरूहें अगर हैं ये, तो फिर इनको खाना क्यों डाला जाता है? तो कहते हैं जी बदरूहें चलो छोड़िए, आखिर खुराक तो है उनकी, खाते तो वो हैं, तो हमें जानवर तो हैं, खुराक तो डालनी चाहिए हमें। लेकिन कुछ लोग जो हैं वो मन्नतें मानते हैं जी हम उनको ये चीज़ जो है वो दे देंगे। मेरे ख्याल के मुताबिक जो है इतनी स्टोरीज बनाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। वलियों के बारे में कोई इतनी करामात बनाने से, वो वैसे ही उनका अल्लाह ने दर्जा बुलंद किया होता है। और बदरूहों के अगर किसी को मसख कर दिया जाता है, किसी की बददुआ से कोई कौम मसख हो जाती है, तो ये याद रखिए मसला ये है कि वो सिर्फ 3 दिन जिंदा रहती है, वो मसख शुदा जो है उसके बाद वो उनका खात्मा हो जाता है। बहरहाल आपका असल मजार जो है वो। और एक ये है कि आपका मजार जो है असल जो है असल मजार शरीफ आपका जो है वो आपका असल मजार शरीफ जो है वो बस्ताम के अंदर, समनान ईरान के अंदर जो है आपका मजार है। इसकी भी आप देख लीजिए डिटेल के साथ, ये इसकी बाहर के सारी असल मजार जो है वो बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का ईरान के अंदर है। ये बस्ताम में अब देखिए ये बिल्कुल रोड जाती है और उस पर बोर्ड भी लगा हुआ है आरिफ बस्तामी। तो इनका लोग जो है ये एंट्रेंस देखिए, इसकी मुख्तलिफ जो है ना वो आप साइड जो है वो देख सकते हैं। इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि आरिफ बस्तामी बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का कितना जो है वो असर रसूख है और कितनी उनकी मनता है और कितने लोग जो है वो आते हैं। हजरत अबू यजीद बस्तामी रहमत, ये देखिए ये एक साइड है उनके मजार शरीफ की, गुम्बद जो है वो आपको नजर आ रहा होगा, उसके ऊपर झंडा मीनारा जो है ये तमीर, और ये कुछ थोड़ी सी पुरानी है, बिल्कुल जदीद जो है वो नहीं है। ये देखिए रोड की साइड से जो है देखिए इनका मजार शरीफ, सुभान अल्लाह। ये जो बस्ताम शहर है इसी के हवाले से आपको बस्तामी कहा जाता है। ये देखिए एक और दरवाज़ा इससे भी नज़र की, ये देखिए ये सड़क की तरफ से गुम्बद शरीफ का मुलाजा कीजिए, ये फिर दोबारा खूबसूरत कलर, ये देखिए बिल्कुल क्लोज अब देखिए इसे गुम्बद शरीफ को, गेट से मुलाजा कीजिए दूसरी तरफ से नज़र आ रहा है गुम्बद शरीफ। ये जो है एंट्रेंस जो है वो मुलाजा कीजिए, एक दरवाजा जो है वो ये भी है, यहां से भी जो है वो दाखिल होते हैं। ये जो शहर है मुल्क ईरान के सूबा समनान के अंदर है, समनान का ये शहर है। 6वीं सदी में इस शहर की बुनियाद जो है वो रखी गई थी। ये देखिए ये भी एक गेट जो है वो नजर आ रहा है, सुबहान, ये सबसे बड़ा जो है ये मेन गेट है। इसको आप करीब से देखें तो बहुत इसके ऊपर काम किया गया, लेकिन मरूर जमाना जो है वो अब चूंकि पैसा लगाते नहीं है इसलिए यूं पुरानी जो है ये इमारत अब दिखती है। ये देख लीजिए अब ठीक है ना, रंग जो है वो कलर जो है उतर चुका है। तो ये जो शहर है इसकी बुनियाद आज भी ये शहर है। 2006 के अंदर जो है वो इसकी मर्दमशुमारी की जो है सेंसस जो है वो की गई, तो इसकी आबादी 7,382 थी। इसकी इमारत जो है, इसकी इमारत के अंदर काफी सारी चीजें हैं, कुछ बुजुर्ग हैं उनकी कब्र, ये देखिए ये कब्र मुबारक है हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह का, ये तवीज़ है, ये बुजुर्ग जो है नक्शबंदी सिलसिले के हैं ये भी, और ये दुआ जो है वो फातिहा पढ़ रहे हैं, ये भी हजरत बायजीद बस्तामी। जुमला जो है फिर से समाप्त कर लीजिए, करामत ये है कि अल्लाह के अलावा दिल किसी और शय की मोहब्बत में गिरफ्तार ना हो। मैंने तो इनके लिए फातिहा पढ़ ली, आप लोग भी फातिहा पढ़ लीजिएगा। इजाजत दीजिए, वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।